पक्षियों के ऐसे खूबसूरत घोंसले जिन्हें आप पहली बार देखोगे। नंबर 1, सोशेबल वीवर बर्ड। अफ्रीका में पाए जाने वाले इस पक्षी का घोंसला नहीं बल्कि पूरा जिला ही है, क्योंकि ये मिल के घोंसला बनाती है और उस घोंसले में 400 से भी ज्यादा पक्षी रह सकती है। इन पक्षियों के घोंसले काफी ज्यादा मजबूत है और गर्मियों में अंदर से ठंडे भी रहते हैं, और तेंदुए भी इन सॉफ्ट घोंसले पर आराम करने का मौका नहीं छोड़ते। नंबर 2, टेलर बर्ड। आप इसके नाम से जान गए होंगे कि ये घोंसला बनाती नहीं बल्कि सिलती है। सबसे पहले ये पक्षी एक फाइबर को लेकर अपनी सुई जैसी चोंच से पत्ते में छेद करती है, फिर उस छेद से फाइबर को निकाल के पत्ते को सिल देती है और हो गया घोंसला तैयार। वैसे क्या आपने कभी इन खूबसूरत टेलर बर्ड का घोंसला देखा है? कमेंट कीजिए।